है हीरो होंडा सिटी 100 SS बाइक, और इस बाइक का मैंने हेड सिलेंडर खोला था। ये हेड सिलेंडर मैंने खोला था और इसको फिटिंग किया। मैंने सिलेंडर ब्लॉक किट नया डाला, ठीक है। हेड में मैंने कोई भी काम नहीं किया और टाइमिंग चेन मैंने नया डाला। इसका करेंगे घास लेकिन कस्टमर बोला हमें सिर्फ धुआं बंद करना है। मैंने कर दिया, जो काम करना था मैंने कर दिया। लेकिन जब मैंने बाइक स्टार्ट किया तो मैं देख रहा हूँ कि इंजन से एक आवाज़ आ रहा है, ठीक है। वो आवाज़ क्या चीज़ का है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ सबसे पहले, ठीक है। देखिए ये आवाज़ भी आ रहा है। तो आज हम जहाँ तक देख पा रहे हैं कि थोड़ा सा सिर्फ इसका किक थोड़ा नीचे करते हैं, ज़रा सा किक सिर्फ नीचे करते हैं और ये किक का आवाज़ आने लगता है। किक के अंदर में जो रेचेट होता है वो आवाज़ आने लगता है। तो इससे मैं ये पता चल रहा है कि किक का जो टाइमिंग है वो उन्होंने नहीं मिलाया। इससे पहले उसी ने ये बाइक खोला था, पूरा इंजन खोल के बनाया था, तो इसका किक का जो टाइमिंग है वो नहीं मिलाया है। देख सकते हैं ज़रा सी मैं सिर्फ इसे ही नीचे हिलाता हूँ, ज़रा सी हिलाता हूँ और वो आवाज़ करने लगता है। देखिए तो हम इस क्लच कवर को खोल के हम किक का टाइमिंग मिलाएंगे। इसका टाइमिंग आउट है, ये किक जो शाफ्ट है वो और थोड़ा नीचे आएगा, ठीक है। चलिए इसे हम कर लेते हैं। अब दोस्तों मैंने इसका क्लच का जो इधर के साइड का जो बैलेंस होता है ये मैंने निकाल दिया। अब यहाँ पे भी देखिए कुछ इन्होंने गलती कर रखा था। जो छोटा वाला बोल्ट होता है इसमें क्लच वाले में नट, वो इधर लगा दिया था और बड़ा वाला नट इधर लगा दिया था। अब देखिए यहाँ पे क्लच हाउसिंग जो लगता है, क्लच हाउसिंग के अंदर देखिए कौन सा वाशर दिया गया है। देखिए ये जो वाशर है ये किक का वाशर होता है। किक के अंदर में जो एक वाशर लगता है ये वही वाशर है और इसको यहाँ पे दिया हुआ है। और ये वाला जो वाशर लगता है ये लगता है यहाँ पर, और इस वाशर को इसके अंदर दिया गया था। देखिए हिंद यहाँ पे दिया गया था। देखिए ये वाशर यहाँ पे लगा हुआ था। अब बताओ यार, ये मतलब 4 व्हीलर का मैकेनिक है, वो चाहता है कि मैं 2 व्हीलर को बना दूँ, तो ये सब जो है ना मुश्किल होता है, समझे। 2 व्हीलर और 4 व्हीलर में बहुत अंतर है। हम लोग भी 4 व्हीलर नहीं बना सकते और 4 व्हीलर वाला भी 2 व्हीलर बाइक नहीं बना सकता है जल्दी से। तो ये सब ध्यान दिया जाता है। उल्टा पुल्टा काम कर दिया है, फिर हमारे पास काम लेकर आया अपने बाइक का। तो देख सकते हैं कि ये वाशर यहाँ पे लगा हुआ था, यहाँ पे, और ये वाशर यहाँ लगा हुआ था। ये कितना पतला वाशर होता है देखिए। तभी तो हम देख रहे थे क्लच हाउसिंग खोलने से पहले कि ये हाउसिंग इतना अंदर क्यों जा रहा है, यहाँ अंदर क्यों जा रहा है इतना। तो यही वजह था, पतला वाशर दिया था अंदर में, इसी की वजह से। तो इस वाशर को, मोटे वाले वाशर को हम अंदर में लगाएंगे। एक और वाशर वो भाई दिखा रहा था, ठीक है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसी तरीके से इसी तरह का जो एक और वाशर होता है, ये इससे पतला होता है, थोड़ा मोटा, चौड़ाई में कम होता है वो जो इस वाले सप्टा के जो अंदर होता है एक वाशर, वो वाशर उन्होंने नहीं लगाया। वो हमसे कह रहा था कि यार एक ये वाशर मेरे से छूट गया है, तो उसे लगाने के लिए तो पूरा इंजन खोलना होगा। हालांकि गियर में कोई दिक्कत तो नहीं हो रहा, उन्होंने दूसरा कोई वाशर लगाया होगा, ठीक है। तो ये सब प्रॉब्लम होता है। तो इस वाशर को हम अंदर लगा देंगे। अब देखते हैं कि इसको सेटिंग कैसे करना है। किक का टाइमिंग भी उन्होंने आउट करके रखा होगा। अब देखिए किक में जो टाइमिंग है, जो बिंदा वाला हिस्सा होता है, निशान होता है, ये यहाँ पर है, और इसका जो इसमें जो बिंदा का निशान है स्टोकर में, वो यहाँ पे है। तो थोड़ा इतना अंतर हो रहा है, अब इसे बाहर निकाल के हम देखेंगे कि ये किक सही जगह पे बैठा हुआ है कि नहीं, ठीक है। तो किक भी बैठाना होता है। किक जब तक किक सही जगह पे अगर नहीं बैठेगा अंदर में, तो वो किक का टाइमिंग आपका नहीं मिलेगा।
आगे इस तरीके से रखेंगे, ऐसे आगे रखेंगे इसको, तो किक तो सही बैठा हुआ है। देख सकते हैं कि इसका जो टाइमिंग है, ये टाइमिंग, इस टाइमिंग को हमें इस पे मिला के लगाना है। टाइमिंग ना जल्दी किक लगाऊं, किक करेंगे ना किक। तो दोस्तों मैंने किक का टाइमिंग तो मिला दिया, लेकिन फिर भी मैं देख पा रहा हूँ कि ये जो काम करना चाहिए वो काम नहीं कर रहा है, फिर भी आवाज़ कर रहा है। तो हमें ऐसा लगता है कि अंदर में जो रैचेट होता है उन्होंने वो रैचेट खोला होगा। हाँ, तो हो सकता है वो चीज़ें ना मिला हो, उस रैचेट का टाइमिंग ना मिला हो, उसी में मेरे ख्याल से समस्या होगी। तो चलिए हम दूसरा काम कर लेते हैं। अब ऐसा तो नहीं है कि इसके वजह से हमें तो पूरा इंजन खोलना होगा, हम कुछ नहीं करेंगे। अब बाहर से सारा फिट करके हम लगा देते हैं। इसमें क्लच में भी कुछ वाशर की प्रॉब्लम है, तो उसे भी हम सही कर लेते हैं। कम से कम ये वाशर तो सही हो गया हमारा। ये कौन है? अब यहाँ का जो वाशर होता है पतला वाला वाशर, वो भी नहीं है इसके अंदर। तो हम ऐसा करेंगे, यहाँ पे देखिए जगह भी बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे अंदर में जगह है, अंदर वाला जो नोक है उसमें जगह है। हम चाहे तो इस वाशर को भी दे सकते हैं। इस वाशर को हम ऐसे लगा देंगे, तो इस वाशर को जो हम लगाते हैं इसका फिनिशिंग आ जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। और फिर साथ में हम ये जो जिस तरीके से लगा हुआ था इसको फिर हम लगा देते हैं। तो ये सेटिंग कर गया। दोस्तों बस इस वीडियो में हमें इतना ही दिखाना था कि उन्होंने वाशर वगैरह कुछ उल्टा कर दिया था। हमें जो आवाज़ के मामले में काम करना था वो तो काम नहीं हुआ। अब इससे ज़्यादा मैं आपको नहीं दिखा पाऊँगा। अब अगली वीडियो में अगर इस तरह का कंप्लेन आता है तो मैं पूरी तरीके से वीडियो समझाऊँगा। थैंक यू दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।